आप लोग भी बताइए, हम लोग तो नए आदमी हैं। तो शर्ट हटाइए पहले। करना ही पहले खड़ा होंगे आप लोग सिखाना पड़ेगा ना। ये सोचा आशीष जी वीडियो की फोटो सर मेरा मोबाइल से भी ले लीजिए, मेहरबानी होगी। अच्छा चलो अच्छा बात है। दोनों ऑप्शन मिल जाएगा आपको। वीडियो वो ने हिला ना जाता है। फोटो पे पहले इसको क्या कीजिएगा, इसको बता दीजिएगा। पीछे रहिए। अरे जाके कंप्यूटर हैक देना।